नकल्स क्रैक करने से अर्थराइटिस होता है? आपने भी सुना होगा। चलो अब सच सुनो साइंस के साथ। रिसर्च कहती है नकल क्रैकिंग और अर्थराइटिस का कोई साइंटिफिक लिंक नहीं है। जब हम फिंगर्स क्रैक करते हैं, जॉइंट्स के बीच का साइनोवियल फ्लूइड गैस बबल्स बनाता है और उन्हीं बबल्स के बर्स्ट होने से पॉप साउंड आती है। 2010 की एक स्टडी ने ये कंफर्म किया है कि रेगुलर नकल क्रैकिंग से अर्थराइटिस का रिस्क नहीं बढ़ता। समझ गए? तो अपने नकल्स क्रैक करते रहो बिना डरे, और ऐसे ही और मिथ्स बस्ट करने के लिए फॉलो तो कर लो यार।